दोस्तों ये हैं दुनिया के सबसे फुर्तीले कुत्ते जिनके सामने चीता भी फीका पड़ जाता है। नंबर 1 बेल्जियन शेफर्ड। दोस्तों ये कुत्ते की फुर्ती के आगे सभी कुत्ते पीछे रह जाते हैं। इनकी दौड़ने की स्पीड करीब 40 किलोमीटर पर आवर तक होती है। वहीं इनकी एक लंबी छलांग 20 फीट तक होती है और ये एक बार में 7 फीट ऊंचाई तक जंप लगा सकते हैं। नंबर 2 डबरमैन फिंचर। दोस्तों ये भी काफी फुर्तीले कुत्तों में से एक है। इनका दुबला पतला शरीर इन्हें बेहद फुर्तीला बना देता है। इनकी दौड़ने की स्पीड करीब 40 किलोमीटर पर आवर तक होती है। ये हर समय एक्टिव रहते हैं। ये कभी भी सुस्त